जोरदार तालियों की गड़गड़ाहट हो जाए तो क्या बात है। एक बार आप सब की ओर से जोरदार तालियों की गड़गड़ाहट हो जाए। जैसा कि सत्संगी लोग बताते हैं कि एक बार ये सत्संगत जो हमें मिलती है कि यूं ही कोई चमत्कार नहीं हो जाता। ये पूर्व जन्मों के हमारे अच्छे कर्म किए हुए हैं, इस वजह से ही हमें सत्संग नसीब को हुई है कि एक बार धरती माता ने घमंड हो गया। धरती माँ के वक्त मैं बड़ी हूँ, नो डाउट धरती माँ बड़ी तो है, आउटपुट पड़ा, धरती माँ बड़ी तो है ही। ये धरती माँ अगर तुम बड़ी तो फिर शेषनाग पर क्यों खड़ी? क्योंकि ऐसी भी मान्यता है कि धरती माँ जो है जो शेषनाग में फन पे टिकी हुई है कि धरती माँ अगर तुम बड़ी तो फिर शेषनाग पर क्यों खड़ी? और शेषनाग कहता है कि मैं बड़ा, तो फिर भगवान शंकर के गले में क्यों पड़ा? और भगवान शंकर कहते हैं कि मैं बड़ा, तो फिर उस भैरव पर्वत पे क्यों खड़ा? और वो पर्वत कहता है कि मैं बड़ा, तो फिर हनुमान जी के हाथों में क्यों पड़ा? और हनुमान जी कहते हैं कि मैं बड़ा, तो फिर भरत जी के बाण से क्यों गिरा? और भरत जी कहते हैं कि मैं बड़ा, तो फिर प्रभु श्री राम के चरणों में क्यों पड़ा? और राम जी कहते हैं कि मैं बड़ा, तो फिर विभीषण के साथ क्यों खड़ा? और विभीषण जी कहते हैं कि मैं बड़ा, तो फिर सत्य संगत में क्यों पड़ा? और सत्य संगत कर कहती है कि मैं बड़ी, तो सत्य संगत किसी के पांव न पड़ी, जो कोई आवे सतरी संगत में उसको खबर पड़ी। जो यहाँ आता है उसको पता चलता है। मैं बता दूं आपको, मैं नमन करना भूल गया इस बासंती बयार में, जब जिस दिन हम सभी वैलेंटाइन डे का त्योहार मना रहे थे। त्योहार तो खैर क्या है, एक पाश्चात्य का एक भौंडा, ऐसा कोई शब्द नहीं है उसके लिए, लेकिन आजकल के नौजवान इस वैलेंटाइन डे को जब मना रहे थे तब इस बासंती बयार में मेरे देश के बाकी नौजवान अपने प्राण दे रहे थे। नमन उन बाकी नौजवानों को, नमन उन माओ की कोख को जिन्होंने ऐसे वीर सपूतों को पैदा किया। मैं सलाम करता हूं उन बहनों की बीच में भुलाओ ओह हाँ नहीं, मैं शायद कोई सीरियस बात आप लोगों के सामने करता हूं और मैं क्या भूमिका बनाने जा रहा हूं। मैं नमन करता हूं उन वीरांगनाओं के माथे के सिंदूर को जिन्होंने बड़ी निर्ममता के साथ अपने माथे के सिंदूर को पोंछ डाला। मैं नमन करता हूं उस भाई की भुजा को जिसने हमेशा हमेशा के लिए अपने शरीर से उसे अलग कर दिया। सलाम उन कोमल हाथों को जिन्होंने अपने पिता की चिता को मुखाग्नि दी होगी। मैं नमन करता हूं उन बूढ़े कांधों को जिन्होंने अपने पुत्र की अर्थी को कांधा दिया होगा। मेरे देश के बाकी नौजवानों, आपको भगवान शंकर के भक्तों का सत्य सत्य नमन, आपके सत्य सत्य नमन। वो देश के नौजवान, तो देश कहते हैं कि कोई पर्वत, कोई नदी, कोई पहाड़ देश नहीं है। मेरे सामने बैठे आप देश है, मैं एक देश हूँ। मैं भी एक बटा 121 करोड़ हूँ, पर आप भी वही है। हम लोगों की वजह से वो शहीद हो गए हैं। और ये सत्संगत जो हमें आज मिल रही है, ये धरती माँ के लिए हुए हो सभी। कि धरती माता थू बड़ी, थासू बड़ो न कोई, और थारे शीश पर पगलिया धरिया दोष मत दीजुम कोई। कि इस धरती ने जन्म दिया है, यही पवित्र माता है, और एक प्राण दो देह है जैसा इससे पवित्र नाता है। और इसी भूमि पुत्री के कारण भस्म हुई लंका सारी, और सुई नोक पर भूखे पीछे हुआ महाभारत भारी। और सिख, मराठे, राजपूत, क्या बंगाली, क्या मद्रासी, इसी भूमि का जाप कर रहे हैं युग युग के भारतवासी, इसी भूमि के कारण। और मैं निवेदन कर रहा हूं कि इस धरती पे आप लोग बैठ जाओ। आप लोगों को पता नहीं बैठने में क्या हो रहा है।
कि ऐसा आज के देखो कई ऐसे कलाकार हैं जिन्होंने भक्ति संध्या को केवल और केवल एक मनोरंजन बना लिया है। मैं क्षमा चाहूंगा आप सब लोगों से, हम लोग यहाँ पे मनोरंजन करने के लिए हैं। आप लोग जो पाँव पे खड़े हैं इस तरह तो सामने की तरफ आ जाओ प्लीज। और सामने जो खड़े हो, अगर जगह है बैठने की, मुझे पता है वहाँ जाजम बिछी है, आप लोग बैठ जाएंगे प्लीज। हालांकि बीच में मैं डिस्टर्ब कर रहा हूँ आप लोगों को, आप मुझे नहीं सुनना चाहते हो, आप इनको सुनना चाहते हो। तो छोटी सी बात कहता है कि संगीतकार जंगल में मृदंग बजा रहा होता है। मृदंग एक चमड़े का वाद्य यंत्र होता है, ये लोग सुन सुन के परेशान हो चुके हैं मुझसे, जिसके ऊपर चमड़ा मड़ा हुआ होता है। जब भी वो संगीतकार मृदंग बजाता, एक मेमना माने बकरी का बच्चा आकर के उसके पास में खड़ा हो जाता। 3-4 बार ऐसा हुआ, आखिरकार उस संगीतकार से रहा नहीं गया। उसने उस मेमने से पूछा कि तुम्हें मेरे इस वाद्य यंत्र का लय अच्छा लगता है ना, इसकी ताल इसकी धुन अच्छी लगती है, इसलिए तुम आकर के खड़े हो जाते हो। उस मेमने का जवाब था कि तुम्हारे इस वाद्य यंत्र की लय कैसी है, इसकी ताल इसकी धुन कैसी है, ये मैं कुछ नहीं जानता। मैं बस इतना जानता हूँ कि तुम्हारे इस वाद्य यंत्र पे मढ़ा हुआ चमड़ा जो है वो मेरी माँ के बदन से आया है। जब इस पे थाप पड़ती है तब मैं आकर के खड़ा हो जाता हूँ। वो चमड़ा उसकी माँ के शरीर से आ रखा होता है, इसलिए वो आकर के खड़ा हो जाता है। तो आप लोगों की ये कर्म भूमि है। मुझे पता है कि सभी एक गांव के या सभी शहर के नहीं हो, अलग अलग गांवों से, राजस्थान के विभिन्न अंचलों से आए हुए हो आप लोग यहाँ, लेकिन आपकी ये कर्म भूमि है। इस कर्म भूमि के इस भव्य, इस अति भव्य और दिव्य आकड़ेश्वर महादेव मंदिर परिसर में जो भक्ति संध्या हो रही है, इस भक्ति संध्या के मैं फिर से वापस मैं उसी पॉइंट पे आ रहा हूँ कि आप लोग जो अगर पॉसिबल हो तो आप लोग बैठ जाए। हम लोग मनोरंजन नहीं कर रहे हैं, ये कोई मदारी का खेल नहीं है। मुझे अच्छा नहीं लगता आप लोग जब इस तरह से आकर के छाती पे खड़े रहते हो। इस संगत सब संगत पे आप लोग बैठेंगे, एक बार स्वागत करो जो बैठ रहे हैं, एक बार ताली बजाओ उन सब के लिए। और लीजिए अब मैं हेलो आज नाड़ो है वो बैठे कहीं नाड़े मारे सामने उठी ना हो रहा। बोले शंकर भगवान की। 2-4 में बोली वही रहने तो भाई को तकलीफ देखे। दोनों हाथ उठाकर बड़े श्रद्धा और विश्वास के साथ में बोले सभी, बोले हर हर महादेव की, बोले शंकर भगवान की। लीजिए पुनः माइक्रोफोन पर आप सब लोगों की जोरदार तालियों के साथ में श्रीमान श्याम जी वैष्णव एंड बहन नेहा मुंदड़ा। भगवान बोलो आकड़ेश्वर महादेव की। नृत्य कलाकार तैयारी है तो आ जाए, कोई बात नहीं। तैयार है? हाँ तैयार हुए दिनों पर खोटी नहीं होना नहीं तो कोई बात नहीं। तैयारी करें। हमारे बहुत बढ़िया झांकी बतावला आपने, महादेव जी री, पार्वती री, माता जी री, भैरव जी री, गोगो जी री, बाला जी री है। बहुत बढ़िया बढ़िया तैयारियों कर लिया है। देखो आज जागरण महादेव जी री है, जीतों ने वरदान दिया है इन्होंने बाबू महादेव न्याल करिए ने, देखो ने महादेव जी करिया। रावण ने दी सोनेरी लंका महादेव, राम जी ने धनुष दियो महादेव, भगवान ने चक्र दियो महादेव, भस्मासुर ने भस्म करियो महादेव। हैंगो ने न्याल करिया देखो डोकरो। देखो महादेव जी भोला री करे कोनी ते देख लो। नीमड़े टे मिंद्र वेन नीमी सर महादेव, बड़ले टे वेन बड़ले सर आकड़ेश्वर महादेव, गिड़गिड़िया महादेव भोला है डोकरो री करे कोनी। टंकी के नीचे मिंद्र बने और टंकेश्वर महादेव तो माया महादेव ही है। आप बिल्कुल अच्छी बात है। तो एक महादेव जी मैं भजन सुना रही हूं आपने। शिव समान दाता नहीं विपत विदारण,